सोनू सोनू बेटी सोने वाले को यू हाँ 3,70,000 की। एक्साइटेड के मारे स्कूल में अभी न्यू सेशन चालू हो गया ना, काम बहुत मिल रहा है स्कूल से, तो अभी वो सेमी और काजू ऊपर खड़े हैं, एंजॉय कर रहे हैं, वो खेल रहे हैं हमारी गाड़ी का टीका करने अपने। हे फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल कृष्ण कुमार। तो आप सभी आई होप ठीक ही होंगे। और कल आ रही हैं हमारी, परसों हमारी बुआ जी आ रही हैं, संडे के दिन हम की गाड़ी का टीका करने आ रही हैं। और अब देखते हैं, हम बहुत इन्जॉय करेंगे, अब जैसा जैसा होगा वैसा करेंगे। इस वीडियो को आपको अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और बहुत कुछ होने वाला है आगे, इस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि ये वीडियो मैं बना रहा हूँ फिर से, ठीक है। तो आपको ये वीडियो अच्छे लगे, और वैसे इसके शायद 2 पार्ट या तीसरा पार्ट भी आ सकता है, डिवाइडेड कर दिए होंगे, इसलिए आप इस वीडियो को बहुत ज़्यादा जा देना। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से आगे। और देखो अभी क्या हो रहा है, अभी दादी मम्मी वहाँ साड़ी देख रहे हैं। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। ये बना चाय, और भाई के वो चाय बन गई, और भाई डाल रहा है पापा जी को चाय। और देखो बाहर का मौसम कैसा हो रहा है, देखो तो ऐसा मौसम हो रहा है। माँ देखो सेमी और काजू ऊपर खड़े हैं, एंजॉय कर रहे हैं, वो खेल रहे हैं। गाइस आई एम सो एक्साइटेड, कल के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो। तो कल गाड़ी आने वाली है, और बुआ जी तो नहीं आ रही कि कल बुआ जी आएंगी परसों को, और कल आ गई गाड़ी। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि हम कैसे सेलिब्रेशन करने वाले हैं इस गाड़ी का, मतलब क्या क्या होने वाला है, पूजा होगी, जैसा कुछ होगा मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। और अभी एक्साइटेड के मारे स्कूल में अभी न्यू सेशन चालू हो गया ना, काम बहुत मिल रहा है स्कूल से, तो अभी मैं इतना सारा काम है उससे कंप्लीट कर रहा हूँ। यहाँ पे अभी मैं मैथ्स कर रहा था, सॉल्व कर करके, और ये है मेरी रियल हैंड राइटिंग, ऐसे करता हूँ काम, मेरा पेज पलट गया। और भैया ने अभी देखो पढ़ने बैठा था वो भी, अब अभी फ़ोन चला रहा है, देखो मेरे ख्यालों में, देखो देखो क्या देख रहा है, मैं दिखाता हूँ, ये देख रहा है। और कल आएगा मज़ा, मिलते हैं हम आपको कल सुबह। और हाँ, कल हमारे यहाँ पे एक पूजा होती है, तो गाइस कल होती है हमारे यहाँ पूजा, एक होती है मतलब शीतला मैया माता की पूजा होती है, वो भी एक माता माँ भगवान है, माता रानी है, मतलब माता रानी की सिस्टर एक तरह की। तो कल इनकी पूजा होगी, तो हम जाएंगे मंदिर जहाँ इनकी पूजा होती है। और चलो दिखाता हूँ, मैं फिर सुबह भी दिखाऊंगा कि हम कहाँ जाएंगे, कहाँ पूजा करेंगे, कैसे करेंगे, और जैसा कुछ होगा मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना। मिलते अब कल आप लोगों से। मेरा सारा काम कंप्लीट हो चुका है, और अब मैं सोऊंगा तो नहीं, थोड़ी देर फ़ोन चलाऊंगा मैं। अब 12 बजने वाले हैं, 2 मिनट बचे। वैसे मैं कभी कभी फ़ोन चलाता हूँ, क्योंकि अब डेली तो स्कूल ही जाना है, 3 दिन की छुट्टी पड़ी थी, फ्राइडे सैटरडे संडे। अब हम जाएंगे मंडे से स्कूल 1 अप्रैल से। अब मिलते हैं हम आज, 2 मिनट बाद 12 बज जाएंगे, तो सुबह हो जाएगी, मतलब अगला दिन लग जाता है। तो फिर आज जाएंगे हम गाड़ी लेने, मज़े करेंगे, और मिलते हैं आपसे कल, मतलब आज जा रहे हैं वहाँ पे जहाँ पूजा हो गया ना मम्मी, माता पूजा। हाँ, ये देखो मेरे साथ कौन है, देखो मम्मी, देख क्यों पीछे तो काम चल रहा है बाबा का, ये भी तो। हाँ भाई साहब, और क्या मस्त आ रही है तेरी वीडियो, और धूप की वजह से कैमरा मस्त लग रहा है इसमें, तो देख सकते हो बड़ी मम्मी और मम्मी यहाँ पे अभी। मम्मी क्या है ये, कौन सी माता है?
शीतला माता को दिया जला रहे हैं अब इनके पास। यहाँ पे आ गया मंदिर पे, मंदिर के बाहर करेंगे अभी पूजा। फोटो खींचो यहाँ पे, मैं पानी दे रहा हूँ। तो होली के बाद ही होता, जो भी होता। संस्कारी बेटा। सब खाली हो चुका है और यहाँ बड़ी मम्मी सत्या बना रही हैं। थोड़ा दिख नहीं रहा होगा ठीक से। और मम्मी ने पानी चढ़ाया अभी यहाँ पे। तो गाइस अब मैं जा रहे हैं हम गाड़ी लेने। अब मैं तैयार होऊंगा। अब मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, शोर नहीं मचा रहा है। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। अब जाएंगे गाड़ी लेने और आपको इसी व्लॉग पे मिलेगा देखने के लिए कि हम क्या वहाँ पे क्या करेंगे। पापा जी बोल रहे थे तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, जल्द मन्नू निशान दोनों तैयार हो जाओ। कह रहे हैं कि हम चल रहे हैं जाने के लिए। मैं जान दो गाड़ी। सोनू बैठ दी सोने वाले को। हाँ 3,70,000 की। हाँ बलेनो और एक इंजन है इनका। रास्ता में गाड़ी पिक्चर होगा। हाँ तो टायर अगले दिन डलवा लिया। ओ गड़ाड़ खड़े हो ना उनकी अब कार रोक। हां बड़े ये टाइलन के शोरूम बड़ा रखा है देख ले। एक यहां बालाजी वाले उधर चलो निशान। ये तो कला का देवी है। ये लाइट्स में ऐसा लग रहा है नीचे देखें तो जैसे ऊपर से डाल छोड़ रखा हो। अब ये गाड़ी खड़ी है।